नमस्कार दोस्तों, सिन्हा क्लिनिक में आपका स्वागत है। आज मैं रिव्यू करूंगा सेप्ट्रान टेबलेट के बारे में। मेरे पास है अभी सेप्ट्रान टेबलेट का पेडियाट्रिक यूज किट। फार्मूला सेम रहेगा, पावर थोड़ा सा बढ़ जाएगा वयस्क के लिए। इसे मैं अनबॉक्सिंग करूंगा। यह बच्चों के लिए सेप्ट्रान का टेबलेट है, बड़ों के लिए इससे बड़ा आता है। टेबलेट का फार्मूला वही रहेगा, नाम वही रहेगा। बच्चों का किट है यह टेबलेट, और वो बड़ा वाला टेबलेट अभी आपको वीडियो में दिखाने के लिए उपलब्ध नहीं है। तो चलिए मैं इसको अनबॉक्सिंग करता हूँ, जानेंगे इसका फार्मूला, योग एवं उपयोग। ये है बच्चों का टेबलेट सेप्ट्रान। इसमें मिला हुआ है ट्रिमेथाप्रिम सल्फामेथाजोल। प्रत्येक टेबलेट में ट्रिमेथाप्रिम 20 mg और सल्फामेथाजोल 100 mg है। यही बड़ा टेबलेट में बढ़कर 40 mg और 200 mg हो जाता है। इसे बड़ों में उपयोग करते हैं। फिलहाल ये जो आप देख रहे हैं ये टेबलेट बच्चों के लिए है। तो जानेंगे इसका उपयोग। सेप्टिस्मिया रक्त विषणता, रक्त विषमयता जैसे घाव, फोड़े, फुंसियाँ, अस्थिमज्जा सूजन, अस्थिमज्जा प्रदाह, सोंत, सूजन, कान की सूजन, कान की जलन, कान मूल ग्रंथियों में सूजन आना, श्वसन अंगों के संक्रमण, ब्रोंकाइटिस, श्वास नलिका की सूजन, प्रदाह, मूत्र मार्ग के संक्रमण, मूत्र संस्थान के संक्रमण जन्य रोग, मूत्राशय की सूजन, मूत्र मार्ग की सूजन एवं जठरांत्र संबंधी आमाशय का संक्रमण, आमाशय आंतों के रोग, चर्म के संक्रमण, कोमल ऊतकों के संक्रमण, गोनोरिया, सिफिलिस, उबदंस, फिरंग आदि के लिए यह टेबलेट उपयोगी है। इसे बच्चों में एक टिकिया दिन में 2 बार प्रयोग कर सकते हैं एवं इसका विषैले विकार भी बहुत ही ज़्यादा है। इसको खाने से उल्टी, कै, वमन, चर्म की खराश यानी खुजली होना, रक्त की कमी, रक्त अल्पता ऐसी संभावित रिएक्शन हो सकता है। इसे ग्लेक्सो कंपनी बनाती है और यह ग्लेक्सो कंपनी का पेटेंट एलोपैथिक मेडिसिन है। इसे डॉक्टरी सलाह के बगैर उपयोग न करें, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। तो दोस्तों, आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें एवं किसी भी सवाल और सुझाव के लिए कमेंट करें। इसी तरह नया वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को बजाना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।